म्यूजिक। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो नई बैटल शुरू हो चुकी है और आज की बैटल देखने के बाद जो है आपको पिछली सारी बैटलें भूल जाएंगी, क्योंकि ये जो बैटल है ना ये बहुत ही हैवी किस्म की होने वाली है और इसमें हेलीकॉप्टरों की बारिश कर देनी है। मतलब कि नकली वाली नहीं, बिल्कुल असली वाली, जैसा कि आपने पिछली बैटल में देखा था वैसे ही इस बार भी जो है हेलीकॉप्टरों और सब पॉपुलैरिटी जितनी भी है सब की बारिश कर देनी है। और एक बार तो इस बंदे की जो है, बस मैं नहीं बोलता तो मतलब समझ जाओ, तो वो हो जाता है। तो इधर हमारा नया बैटल लग चुका है और ओपोनेंट आप लोग देख चुके हैं कैसा आया हुआ है। और शमीर प्लेस का भी ओपोनेंट चेक कर लेते हैं। इसका वैसे कोई ज़रूरी नहीं है लेकिन वैसे चेक कर लेते हैं। तो इसका ओपोनेंट तो मेरा मतलब देखने के काबिल ही नहीं है। तो उसके बाद जो है अगला दिन शुरू हो गया, तो अगला दिन आके चेक कर लेते हैं कि क्या सूरत बनी पड़ी है। तो ये अब्दुल्ला प्लेस यार मैंने कब ओपन की थी पता नहीं, याद नहीं आ रही यार। एक तो आजकल नेट जो है इतना स्लो चल रहा है कि कुछ समझ ही नहीं आती, पता नहीं नेट को इन्होंने क्या किया हुआ है। लगता है नेट वालों को जो है गालियाँ शालियाँ सुनानी पड़ेंगी, नहीं तो ऐसे ये ठीक नहीं होने वाले। तो ये क्लिप मैंने ऐड इसलिए किया ताकि आपको बता सकूं कि आजकल यार नेट बड़ा ख़राब चल रहा है, अब क्या करें। इसलिए जो है गेम प्ले की वीडियो भी नहीं आ रही इतनी। तो इधर जिला मरासी है, दो अकाउंट हैं असल में, शमीर प्लेज और जिला मरासी, इन दोनों पे जो है हम PK5 कर रहे हैं। तो ये PK5 बाद की बात है। इधर जो है मैं पॉपुलैरिटी दे रहा हूँ, रुको यार मैं आ रहा हूँ, 2 मिनट आप लोग सब्र करें। हाँ तो मैं किधर था यार, इधर मैं थोड़ी सी पॉपुलैरिटी निकलती है प्राइस पास से, तो वो मैं सारी लगा देता हूँ और अपनी 10,000 तक कर देता हूँ शमीर प्लेस वाले अकाउंट पे। अभी जो है मैं स्कूल जा रहा होता हूँ, तो स्कूल जाने से पहले मैं कहता हूँ एक बार चेक कर लेते हैं कि बैटल की क्या सूरत हाल है। तो इधर यार फिर थोड़ा सा नेट गड़बड़ कर रहा था, अब क्या कर सकते हैं। और हमारे दो हेलीकॉप्टर जो हैं आपको नज़र आ रहे होंगे, मतलब 2 ही मारे हैं यार, मजाक नहीं है। आप लोग बेशक पिछली बैटल जाके देख सकते हैं। तो इधर 19 घंटे रह जाते हैं बैटल ख़त्म होने में। ओ यार ये मैंने रात को देखा था, अभी मुझे याद आया। और ये अपोनेंट भी है, इसका कार्ड देख यार मुझे डर लगता है कि कहीं कुछ गलत ही ना कर दे। कोई बात नहीं, हमारे हेलीकॉप्टर देख के भी इसको डर लग रहा होगा। तो मैं जैसे ही वापस आता हूँ तो मुझे सुरताल कुछ ऐसी मिलती है कि दोस्त मुझे बताते हैं कि दुश्मन जो है 2.5 लाख पे चला गया। तो अभी आप इन गेम वॉइस एंजॉय कीजिए, इधर मेरा कोई काम नहीं है। तो मिलते हैं आपसे पॉइंट के वक्त। और ये बैटल देखने के बाद आप लोग जो है ना एक बार तो बोलेंगे कि मज़ा ही आ गया बिल्कुल। तो एंजॉय कीजिए बैटल को और लाइक सब्सक्राइब लाजमी कर देना आपने उन्हें। अब एंजॉय कीजिए वॉइस। ठीक होगा डन करो। मेरे को भी इधर एक कार्ड पे हुआ, एक कार्ड आ तो मिक्स भी है। ठीक है डन करो। नहीं तू इन कर, तू कार्ड इस्तेमाल करी, मैं हेलीकॉप्टर ठीक होगा पूरी हो गई, बस छोड़ देना, करना कर 1,75,000 अगले छोड़ना करना 2,60,000 करनी है। हाँ बस पूरी हो गई, पूरी बन वैसी। ला लियो टाइमर ला लियो।
कुछ नहीं था, कुछ नहीं था। मिक्स सही है बूम। मेरे को ही मिक्स पे ही है, मेरे को ही मिक्स पे ही है। 2:45 ਉਹਦੀ 2:45 ਵਾਵਾ ਦੇਰ ਦੀ ਆ। ठीक 15-20 होगा ਮਿੰਟ ठीक। ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆ। दो 2:45 लास्ट मिनट स्टार्ट हो गया। उन्हें बताई है ए मानता सिंह आवाज मारी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। आवाज मारांगा, आवाज मारांगा। कौन है बताई? तू स्क्रॉल करदा रह, तू स्क्रॉल करदा रह। साडी ਨੂੰ ना बार बार तुम बस रखो, टैप करके रखो उत्ते। दो 2:45 भेजो। भेज मार दे मार दे। लग गया। भेज मार दे मार दे। लग गया। लग गया कार्ड भी वेख दे हुन। मैंने सारे पता क्या बंदा आओ कर गई 45 कर गई। एक और ये फानिया ओए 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 लग गया कार्ड भी वेख दे हुन। हुन 42 मैंने 18 सेकंड रहते हैं। हेलीकॉप्टर में मार रहे हैं। आओ कर गई 45 कर गई। कुछ नहीं हुंदा, ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਨਿੱਕੇ ਖਿਲਾੜੀ ਆ। आए ओए ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਦਾ ਸਿਰਾ ਏ। ਤੁਹਾਡੀ एक्शन मारो ਭੈਣ एक्शन ਦਾ मारो। ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਦਾ ਚੋਲਾ। वन वे के तो कट यूसी लाई है मरिया, यूसी पई सीगी। कितनी नहीं मैं पिछली बैटल ਦਾ ਕੱਢਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਮਾਰਿਆ। जॉर्डन से शू पैरा विच बड़ा हरामी। तो इधर यार बाइज्जत तरीके के साथ हम जो है बैटल जीत जाते हैं। वो अलग बात है कि दो हेलीकॉप्टर और कार्ड भी लग जाता है और थोड़ी बहुत मिक्स पॉपुलैरिटी भी। एक आध गुर्दा बेचना पड़ा यार, कोई बात नहीं। 3-4 लाख की स्नाइप होगी हमारी, चलो जाने दो। तो उसके बाद हम थोड़ी सी पूछताछ कर रहे थे और सड़ो शरीकों वाले जो हैं टैग अपना देख रहे थे। और आपको याद होगा एक सड़ो शरीकों वाला जो हमारे जिस वीडियो पे 12,000 व्यू आए थे, तो उसमें भी हमने सड़ो शरीकों वाला लगाया था। तो अगर आप लोगों ने वो सड़ो शरीकों वाली वीडियो नहीं देखी तो वो भी आप चेक कर लें। और लॉबी में हम उसी के बारे में बात कर रहे थे। और उसके बाद जो है पॉइंट देखने के बाद मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि इधर मैं पॉइंट चेक कर रहा था कि हमें पॉइंट कितने मिले हैं और मुझे एक बड़ी हैरानकुन बात पता चली है। सबसे पहले यार नेट थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है, इसको हम साइड पे हटाते हैं। और एक बड़ी हैरानकुन बात जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और वो बात ये है कि सबसे पहले तो पॉइंट देख लेते हैं। 48 पॉइंट हमें मिलने चाहिए। जी हाँ, 48 पॉइंट मिल चुके हैं। तो इधर जैसे ही मैं अपना बैटल रिकॉर्ड चेक करता हूँ और चेक करता हूँ कि उसको आखिरकार स्नाइप लगी क्या है, तो हमने आखिरी 7 सेकंड में प्लेन मार दिया था अपना हेलीकॉप्टर। और मुझे पता ये चला है कि उसने टोटल 8 कार्ड की स्नाइप मारी है।
मगर हुआ क्या है कि हमने आखिरी 7 सेकंड में हेलीकॉप्टर लगा दिया था, तो उसने कहीं 2 बजे के बाद ये सारे कार्ड लगाए। आप लोग देख सकते हैं कोई 8 ही कार्ड इसको लगा हुआ है। और मिल गए पॉइंट। किस्मत अच्छी थी यार, बच गए हैं, शुक्र करो बस। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक जो है आप लोग पता नहीं जो दिल चाहे वो करो। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना, मतलब चैनल को यार सब्सक्राइब कर देना है। और हमारे 500 सब्सक्राइबर भी बहुत जल्द होने वाले हैं, तो देखते हैं कि गिव अवे करना है क्या करना है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।